लायड का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। वॉश मोटर चालू करने पर अजीब तरह की आवाज़ आ रही है। वॉश मोटर को चेक करने पर मोटर के अंदर से ये आवाज़ आ रही है। वॉश मोटर ऑर्डर करने के लिए मॉडल सीरियल नंबर को लॉयड सर्विस सेंटर गाजीपुर को भेज दिया गया है।